राज्य में सक्रिय रही लघुचाप। उत्तर बंगोपसागर और पार्श्ववर्ती अंचल में लघुचाप आसंता 7 दिन जाए राज्य में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा जारी रहिबो। ढेंकानाल, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज और केन्दुझर में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा जारी रहिबो बोली सूचना देछि पाणीपाग विभाग। सेहिपरि आज पई मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, भद्रक, बालेश्वर और मयूरभंज जिले में वर्षा संभावना रही। 7 दिन जाए वर्षार विशेष प्रभाव नथिबा बेले 10 तारिख पर वर्षा बढ़िबार संभावना रहितबा पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। एहासह मौसुमी अपसारण विलंब हेउथिबारु आर्द्रतार परिमाण बढ़िबारे लागिछि। फलरे प्रबल गरम सह गुळुगुळी अनुभूत हेउछि। तेबे मौसुमी संपूर्ण भावे प्रत्यावर्तन करिबा परे ही राज्य में गुळुगुळी कमिबो बोली विभाग पक्षरु आकलन करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट, सनस्टार टीवी।